एक छोटी सी मछली थी, उसका नाम था बबली। बाकी सारी मछलियाँ बस पानी में तैरकर खुश थी, लेकिन बबली का सपना कुछ अलग था। वह आसमान को छूना चाहती थी। जब भी बबली पानी से थोड़ा ऊपर उछलती, सब हंसकर कहते, अरे मछली होकर उड़ना चाहती है। लेकिन एक दिन बबली ने सारी हिम्मत जुटाई और पूरी ताकत से छलांग लगा दी। छपाक, पानी चमक उठा और एक पल के लिए बबली को लगा, मैं उड़ रही हूँ। उस दिन बबली ने समझ लिया, सपने छोटे या बड़े नहीं होते,